मुझे सुसु आई है। क्या कहा? मैंने कहा मुझे जोर की सुसु आई है। तुम रुक नहीं सकते? अच्छा ठीक है, एक हाथ से काम चलाना पड़ेगा। क्या? मुझसे दूर रहो, तुम मुझे भी गीला कर दोगे। देखो आई एम सॉरी, लेकिन जब जोर की लगती है तो लगती है ना। थोड़ा रुक जाओ। अरे नहीं रुक सकता। रुक जाओ। नहीं नहीं नहीं, अभी नहीं, रुको रुको। मुझे जोर की लगी है। फिर से? हाँ फिर से, और इस बार ना मुझे नंबर 2 जाना है। क्या? मुझे मजाक पसंद नहीं। देखो, रोक के रखो नारुतो। अरे चलो भी, नंबर 1 तो कर ही चुका हूँ, अब तुमसे क्या पर्दा। तुम्हारे पर्दे को मैं फाड़ दूंगा।